बिस्मिल्लाहिर्रहमानुर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाज़िर हूँ आपके खिदमत में पाकिस्तान वेदर अपडेट के साथ। नाजरीन, पाकिस्तान वालों, बड़ी से बड़ी तैयारी पकड़ लो, बाकी चंद घंटे अहम, फिर मुख्तलिफ इलाकों में बादल खूब बरसने को तैयार। कौन कौन से इलाकों में? वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक, चैनल पाकिस्तान वेदर लाइव को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन के ऊपर प्रेस कर दीजिए, शुक्रिया। वेदर लवर्स, ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक इस वक्त मगरबी हवाओं का बारिश बरसाने वाला सिलसिला ईरान और अफगानिस्तान पर मौजूद है। वहाँ पर बारिश वाले बादल बरस रहे हैं, जबकि खुश्क बादल पाकिस्तान की जानिब गमसान हैं। बारिशों का ये सिलसिला बस कुछ ही घंटों बाद पाकिस्तान की जानिब शिफ्ट हो सकता है। सबसे पहले ये सिलसिला बालई शुमाली इलाकों को मुतासिर करना शुरू कर देगा। उसके बाद ये सिलसिला आहिस्ता आहिस्ता मुल्क के मैदानी जनूबी इलाकों में शिफ्ट होगा, जिसके बाद मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में पहला मगरबी सिलसिला होगा। तेज़ हवाओं, गरज चमक के साथ मौसम सरमा की पहली बारिश का इम्कान है। इस दौरान 5 से 8 नवंबर के दौरान इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मरी समेत पंजाब, पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित, हज़ारा डिवीज़न के बेशतर वादियों में तेज़ हवाओं, आंधी, गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इसके अलावा 6 से 8 नवंबर के दौरान कराची समेत सिंध, कोयटा समेत बलूचिस्तान के बाद मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। ज़्यादातर इलाकों में मूसलाधार बारिश और यालाबारी हो सकती है, जबकि पहाड़ों पर अच्छी बर्फबारी मुतवक्को है। मज़ीद अपडेट देते रहेंगे, शुक्रिया।